So economic activity further can be classified into three: business, profession, and employment. Last time we talked about that, what actually it is and how will you identify it. Now we are going to understand the difference of these three properly. So again, I would request all of you to please open your book. And there is this table given in your book. Yes. Did Yes, you sir. get this table? Yes, sir. Yes, sir. See, this is given in your NCERT book, but I'm sorry to say I'm not very happy with this table. So I want to make two changes in this table. Will you all allow me to make the changes? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So what we are going to do here, instead of this mode of establishment being the first one, we will write here in the basis. It is not basic, please, it is basis. If in your book it is written C, make it S. Correction done. Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Then instead of this mode of establishment, we would be adding here two more points. So first point would be meaning. Please write in your copy meaning. Done? So can you Yes, repeat? sir. In the basis, you have to write first point as meaning. So your voice is cracking. Is it with everyone? No, No, sir. sir. Okay. Then please do take care of your internet. My internet shows that it is almost 120 MB. So I should not have any problem. Okay. So first point you have to write meaning. Meaning of business already we have discussed, we all know. The meaning must comprise all the points of the characteristics which we have discussed earlier also. So please, you would be able to write here meaning of business. Yes, sir. Good. So then now what we will do, we'll write the meaning of the profession. Sorry. Meaning of profession. In the meaning of profession, what you should write, should I dictate you or you will be able to write it? Sir, please dictate once. Okay, please write. It refers to that economic activity. It refers to means profession means the economic activity which is conducted by a person having some special knowledge and skill, which is used to serve various sections of the society.
So basically what you have to remember to define profession, that a person having the specialized skill and knowledge can perform professional activity. Correct? जैसे कोई डॉक्टर है उसके पास में MBBS डिग्री होना चाहिए ना, तभी हम उसको डॉक्टर मानेंगे. CA है तो उसके पास में CA की डिग्री होनी चाहिए, कुछ स्पेशल नॉलेज उसके पास में होना चाहिए, तभी हम उसको, है ना. जैसे हमें अगर बाल कटवाना है तो हमें किसी मोची के पास जाना पड़ेगा. नो सर. नहीं, नहीं ना. नो सर. किसके पास जाना पड़ेगा? बार्बर. क्यों? क्योंकि इसी के पास में इसका स्पेशलाइज्ड नॉलेज और स्किल है. गॉट इट? यस सर. है ना. मान लो हमें कोई हमारे किडनी में कुछ प्रॉब्लम है और उसका ऑपरेशन करवाना है, तो एक कारपेंटर के पास में जाना पड़ेगा? नो सर. डॉक्टर. और फर्नीचर ठीक करवाना है तो एक डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, है ना. नो सर. कारपेंटर. नो सर. अरे वाह, यू नो ऑल सर. प्रैक्टिकली यस सर. कारपेंटर इज डॉक्टर ऑफ फर्नीचर. तो अगर फर्नीचर बीमार पड़ेगा तब कारपेंटर के पास जाएंगे, लेकिन हम बीमार पड़ेंगे तो डॉक्टर के पास जाएंगे. यही ना. यस सर. यस सर. नाउ कम टू एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट इज द इकोनॉमिक एक्टिविटी under which people work for others and receive remuneration. Please write this word, remuneration. In lieu thereof का मतलब होता है बदले में, उसके बदले में. In lieu thereof. Correct? बोलो हाँ ना. Yes sir. अब दूसरा basis लिखेंगे हम. Example. Done. Yes, business का, business का example बताओ. The farming and fishing. Publications of book, etc. अच्छा, और कोई बताए. The trading and manufacturing. Okay. So all these are the examples. General store is the example of the business. Yes, sir. Yes, sir. Right? Yes, so, sir. So I think all of you are aware with the example of the business. So please write your own example. That would be better instead I say and you all write the same example. Okay, now come to the profession. Example of profession, please suggest. Teacher. Very good. A doctor. Very good. A lawyer. Designer. Okay. Magician. Correct. So you write your own example of profession also. Now let us come to employment. Give me the example of employment. Sir, a labor. Sir, staff. Labor. Sorry? Manager. Manager, very good. Teacher. Teacher working in a school. Khali teacher likhne se nahin hoga. Doctor working in a hospital. Sir, a clerk working in bank. Clerk, very good. Clerk khali likhne se bhi ho jayega. क्लर्क बैंक में काम करे चाहे किसी ऑफिस में काम करे,
कहीं भी काम करे क्लर्क माने एम्प्लॉयमेंट. गॉट इट? यस सर. सर हाँ प्लीज. यस सर. सर फ्रीलांसर किसमें आएगा? किस चीज का फ्रीलांसर? नहीं सर, आपने कल मतलब कहा था ना कि मतलब जितने भी काम होते हैं वो इन तीन कैटेगरी में आएंगे, बिजनेस, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट. वही मैं पूछ रहा हूँ, फ्रीलांसर क्या? फ्रीलांसर किसमें आएगा? फ्रीलांसर क्या करता है वो? फ्रीलांसर सपोज सर फोटोग्राफर फ्रीलांसर होते हैं, जर्नलिस्ट फ्रीलांसर होते हैं. और बोलो सर, कैन यू प्लीज रिपीट? There are different type of freelancer, like yes, journalist. हाँ. एक journalist होता है जो किसी paper में काम करता है, तो वो वहाँ का employee है. जैसे G News में काम करता है एक reporter, हम उसको क्या बोलेंगे? Freelancer. नहीं. अच्छा नहीं, employment. Employment बोलेंगे. लेकिन मतलब अगर basically एक freelancer employment में आएगा. हाँ, एक ऐसा photographer है, एक ऐसा रिपोर्टर है, एक ऐसा जर्नलिस्ट है जो किसी के यहाँ इम्प्लॉयड नहीं है. वो खुद अपनी न्यूज बनाता है, कवर करता है और उसके बाद वो फिर उस न्यूज को बेचता है डिफरेंट डिफरेंट मीडियाज को, तो हम उसको क्या बोलेंगे? सर बिजनेस. सर वो अगर किसी के अंडर में काम नहीं कर रहा तो मे बी बिजनेस हुआ. कैसे? He is having a specialized skill, my dear. Sir, profession. Sir, profession. हाँ, हम profession बोलेंगे उसको. Got it now? Yes, sir. है ना? उसका एक special skill है ना, सब सब आदमी नहीं कर सकते ये काम. लेकिन business में अभी आगे चलकर के हम पढ़ेंगे qualification पे, तो और clarity आ जाएगी आपको. Okay, the third point. जो यहाँ बुक में लिखा है फर्स्ट पे मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट, प्लीज मेक इट द थर्ड वन. नाउ दो हमने लिख लिया, फर्स्ट सेकंड हो गया. फर्स्ट वाज मीनिंग, सेकंड वाज एग्जांपल, थर्ड इज कम ऑन से मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट. वेरी नाइस. तो थर्ड पॉइंट हमारा हो गया मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट. अब समझो इसको, मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट माने क्या? ये कैसे शुरू होता है, कैसे स्टार्ट होता है. तो बिजनेस, हाउ डज इट स्टार्ट? इट इज रिटन हियर, एंटरप्रेन्योर्स डिसीजन एंड अदर लीगल फॉर्मेलिटीज इफ रिक्वायर्ड, इफ नेसेसरी. सो प्लीज व्हेन यू आर मेकिंग दिस टेबल, प्लीज डू नॉट राइट लाइक दीज फ्रेजेस, यू हैव टू राइट इट इन अ सेंटेंस. जैसे अभी हमने मीनिंग कैसे लिखा, सेंटेंस में लिखा ना, फ्रेज में नहीं लिखा था. वैसे ही मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट यहां बुक में लिखा हुआ है फ्रेज में, बट हमें लिखना होगा इसको इस तरीके से. आई एम डिक्टेटिंग, प्लीज यू राइट. एनी बिजनेस विल स्टार्ट after businessman's decision or entrepreneur's decision and by completing the legal formalities if it is required. What it? Yes, sir. तो अभी देखो ये स्टेटमेंट में हो गया ना, सेंटेंस पूरा हो गया. इसी तरह से आते हैं प्रोफेशन पे. प्रोफेशन में क्या देखो, बुक में क्या लिखा हुआ पढ़ो. आपके सामने स्क्रीन पर भी, आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो. हाँ प्लीज. Profession may be defined as an economic activity that requires special knowledge and skills to be applied by individuals in their work to earn income. The individuals involved in professions are called professionals. In every profession, guidelines or code of conduct laid down by professional bodies have to be adhered. For example,
chartered accountants are in accounting profession and have to adhere the codes of conduct laid down by Institute of CA of India. Similarly, doctors are professionals engaged in medical profession governed by the Medical Council of India. Okay. Sorry to interrupt you in between. I am asking that what is written in this table under the heading profession? It is written here membership of a professional body and certificate of practice. Did you get it? Yes, sir. So I asked just to read this only. Now, what you have to do, you have to write in your copy that to start a profession, or to establish a profession, we have to get the membership. We have to get the membership of the concerned professional body. Membership of the concerned professional body. And certificate of practice. Is this clear now? Yes. Yes, sir. देखो मान लो हमने एग्जाम में तुमसे एक 6 marks का क्वेश्चन पूछा कि प्लीज कंपेयर बिजनेस प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट, और ये जो बुक में लिखा हुआ है यहाँ से आपने स्टार्ट किया 1 point से, मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट से और रिस्क तक लिख दिया है ना, इतना बड़ा ये टेबल आपने बना दिया, करेक्ट? यू नो हाउ मच मार्क्स यू विल गेट? कैन एनीवन आंसर दिस? Don't know, sir. You will get half marks, means 3 marks. तो पूरा पूरा आपको 6 number मिले 6 number के क्वेश्चन में, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये चेंजेस करने पड़ेंगे जो अभी मैं बता रहा हूं. Okay, sir. समझ आया सबको अपना? Yes, sir. Yes, sir. Okay, the third point, employment. एम्प्लॉयमेंट का मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट क्या है, ये कैसे शुरू होता है, बुक में लिखा हुआ है, पढ़ो जरा खुशी, जो बुक में लिखा है स्क्रीन पे आपको दिख रहा है वो पढ़ो एम्प्लॉयमेंट के बॉक्स में. अपॉइंटमेंट लेटर एंड सर्विस एग्रीमेंट. बस अब इसी को स्टेटमेंट में लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे? लिख लीजिए टू स्टार्ट एम्प्लॉयमेंट द एम्प्लॉई मस्ट रिसीव अपॉइंटमेंट लेटर एंड सर्विस एग्रीमेंट फ्रॉम हिज एम्प्लॉयर. From his employer. Is this clear? Yes, sir. अब आपको आइडिया लग गया होगा कि हम क्या चेंज कर रहे हैं ना, क्या हम बताना चाह रहे हैं. इसी तरह से फोर्थ पॉइंट वुड बी व्हाट? नेचर ऑफ वर्क. हाँ, नेचर ऑफ वर्क में बिजनेस में क्या लिखेंगे?
प्रोविजन ऑफ गुड्स एंड सर्विस टू द पब्लिक, ये लिखा हुआ है, बट हमें क्या करना है? इसे सेंटेंस में लिखना होगा सर. हाँ, तो कैसे लिखेंगे सेंटेंस में, पढ़िए जरा सेंटेंस. Come on, speak the sentence. Convert this phrase into sentence. Sir, the nature of business is to provide work and goods and services to the public. हाँ, ये ठीक है. The nature of work of business is to provide goods and services. या प्रोवाइड की जगह पे हम ये भी लिख सकते हैं, प्रोडक्शन प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. एंड चाहे तो हम इसमें बाइंग सेलिंग भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा और बड़ा करना हो तो, बट प्रोवाइडिंग से भी काम चल जाएगा. टू द पब्लिक, बस हो गया. प्रोफेशन में द नेचर ऑफ work of profession या nature of work of profession is to render the personalized, comma, specialized, expert services. Done? The nature of work of profession is to render the personalized, specialized and expert services to public. या चाहे तो इसमें एज अ स्पेशलिस्ट भी जोड़ सकते हैं, टू रेंडर सर्विसेस एज एन एज अ स्पेशलिस्ट. हो गया. एम्प्लॉयमेंट में क्या लिखेंगे? द नेचर ऑफ वर्क ऑफ एम्प्लॉयमेंट इज टू परफॉर्म द वर्क एज पर द सर्विस कॉन्ट्रैक्ट और रूल्स ऑफ सर्विसेज लेड डाउन बाय एम्प्लॉयर. ये ऐड करना होता है, रूल्स ऑफ सर्विस लेड डाउन बाय एम्प्लॉयर. Done? Yes, sir. ना? अब देखो, इजी हो गया, समझ में आ रहा है सब लोगों को कैसे सेंटेंस करना है? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. अब सेम वे लाइक क्वालिफिकेशन, आई वुड नॉट यू नो डिक्टेट ऑल दीज, बट जस्ट यू शुड अंडरस्टैंड दिस मच. क्वालिफिकेशन बिजनेस के लिए क्या है? कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है क्या बिजनेस में? Yes, no. No, sir. No, sir. No, sir. कोई भी अनपढ़ आदमी भी बिजनेस कर सकता है ना? जो ठेला लगाता है वो भी बिजनेस ही कर रहा है. और कुछ बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज भी ऐसे हैं जिनके जो एंटरप्रेन्योर हैं उन्होंने बहुत ज्यादा कोई ऐसे हाई क्वालिफाइड एजुकेशन उनके पास में नहीं है, फिर भी वो बहुत सक्सेसफुल बिजनेसमैन हैं. सो देयर इज नो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड इन केस ऑफ बिजनेस, करेक्ट. बट प्रोफेशन में बिना मिनिमम क्वालिफिकेशन के आप वो प्रोफेशन नहीं कर सकते. हमें चाहे कितना भी बढ़िया से मालूम है कि कोविड का इलाज कैसे होता है, फिर भी हम कोविड पेशेंट का इलाज नहीं कर सकते तब तक जब तक कि हमारे पास में डॉक्टर्स की डिग्री ना हो. यस और नो? यस सर. सो हियर इन केस ऑफ प्रोफेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपर्टीज, ट्रेनिंग दैट टू इन अ स्पेसिफिक फील्ड एज पर प्रेस्क्राइब बाय दैट काइंड ऑफ दैट बाय द कंसर्न प्रोफेशनल बॉडी इज अ मस्ट. बिना इसके आप ये नहीं कर सकते.
जिसके पास में सीए की डिग्री नहीं है वो सीए नहीं बन सकता, सीए का काम नहीं कर सकता है। इस तरह से इसमें एम्प्लॉयमेंट में क्वालिफिकेशन जरूरी है नहीं है, ये सब डिपेंड करता है एम्प्लॉयर पे। कैसा ट्रेनिंग लेकर के आप आओगे, कैसा क्वालिफिकेशन लेकर के आप चाहिए उनको, ये वो पहले ही अपना एडवर्टीजमेंट में लिख देते हैं। We require a clerk who has done graduation degree in commerce can only apply for the post। ना तो उन्होंने पहले ही क्वालिफिकेशन अपना क्लियर कर दिया। यस नो। नाउ द फोर्थ पॉइंट व्हाट इज इट? कम ऑन रीड। रिवॉर्ड और रिटर्न। यस, व्हाट इज द रिवॉर्ड और द रिटर्न इन बिजनेस? जब हम करते हैं तो हमें क्या मिलता है बदले में? We get profit as a reward or return in business activity. इसी तरह से profession में क्या मिलता है? Professional fee. Doctor को आप दिखा देने के बाद में, आपने doctor से इलाज कराया, उन्होंने prescription लिख करके दे दिया, तो फिर आप उनसे पूछते हैं, doctor साहब आपका मजदूरी कितना हुआ? Can we ask that how much is your wages or how much is your salary? What is your profit? Can we say like this? No, sir. No, sir. So no, what sir. We ask? We ask. How much is your? How much is your? Fees. Fees. Fee. Fee. Correct. So professional fee is the reward in case of profession. है ना? वकील आपका केस लड़ रहा है, आप केस की सुनवाई करके आ गया, उसके बाद में जब लौट करके आया तो आपने पूछा, वकील साहब बताइए आपका मजदूरी कितना हुआ, तो दोबारा आपका केस जो है ना वो जेल में ही सीधा बंद करवाएगा तुमको। हाँ या ना? यस सर। यस सर। ऐसा पूछ देंगे तो एम्प्लॉयमेंट में क्या मिलता है? सैलरी मिलता है या वेजेस मिलता है, है ना? कभी कभी इसमें कमीशन और फीस भी इंक्लूडेड होती है, वो कभी फिर डिस्कस करेंगे। जैसे सैलरी आपको एक फिक्स मिल रही है, आप मान लीजिए सेल्स में काम करते हैं, तो आप जितना ज्यादा करेंगे सेल उतना आपको कमीशन मिलेगा, है ना? ये पॉसिबल है। तो एम्प्लॉयमेंट में सैलरी वेजेस, आप चाहो तो ब्रैकेट में कमीशन भी लिख सकते हो। ठीक, आगे चले। Yes, sir. Next is? Yes. पढ़ो। Capital investment. First point, business में क्या लिखा है पढ़ो। Capital investment required as per size and the nature of the business. What does it mean? Capital investment is needed, number one. Second thing, how much is needed and what type of business you are doing, that will determine that how much capital you need. अगर general store एक खोलना है तो कितना capital चाहिए आपको? और अगर हमें एक car की company start करनी है, car manufacturing company, तब कितना capital चाहिए? समझ आ रही बात? तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट इस बात पर डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ बिजनेस पर डिपेंड, साइज ऑफ द बिजनेस, साइज ऑफ बिजनेस पर डिपेंड करेगा। करेक्ट? यस सर। नाउ कम टू द प्रोफेशन, पढ़ो क्या लिखा है। लिमिटेड कैपिटल नीडेड फॉर एस्टैब्लिशमेंट। यस, जैसे हमें डॉक्टर हम है और अपना क्लिनिक शुरू करना है तो कुछ तो चाहिए, थोड़ा बहुत फर्नीचर चाहिए, हाँ कुछ एक बीपी मेजर करने का मशीन चाहिए, स्टेथोस्कोप चाहिए, और ये सब कैपिटल इन्वेस्टमेंट है। एक बार हमने कर दिया तो अब ये रहेगा कुछ समय तक हमारे पास, है ना? तो थोड़ा बहुत चाहिए, लिमिटेड कैपिटल चाहिए,
प्रोफेशन में। एम्प्लॉयमेंट में कैपिटल चाहिए? नो सर। क्यों क्यों नहीं चाहिए? आपको बस घर से जाना है कपड़ा वपड़ा पहन करके और वहां जाकर के काम शुरू कर देना है। एक महीना जब पूरा हो जाएगा तो आपको सैलरी मिल जाएगी, आपको कुछ इनिशियली उसमें लगाने का जरूरत नहीं है। अब ये मत बोलना कि हम जिस बस से आते आते हैं उसका खर्चा दीजिए, ठीक है ना? यस सर। तो कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं है, वो एक्सपेंस है हमारे वो कैपिटल। ओके कम टू द नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट इज व्हाट? बोलो। रिस्क। इसको कैसे लिखना होगा स्टेटमेंट में? इन बिजनेस एज वी नो प्रॉफिट्स आर अनसर्टेन एंड दीज आर इररेगुलर इन नेचर, सो इट इन्वॉल्व्स हाई रिस्क। इज इट ओके? यू विल राइट दिस वर्ड, इट इन्वॉल्व्स हाई रिस्क। यहां लिखा है रिस्क इज प्रेजेंट बट आई वॉन्ट टू मेक इट हाई रिस्क। प्रोफेशन में रिस्क कितना है भी कि नहीं है? है सर। है। देखो नॉर्मली एक डॉक्टर जब बैठते हैं तो सुबह से लेकर के शाम तक वो 100-200 पेशेंट देखते हैं, तो उतना फीस तो आएगा ही आएगा उनको। कभी अगर जैसे ज्यादा सीजनल प्रॉब्लम्स है तो ज्यादा आ जाएंगे पेशेंट, कभी कम आएंगे, है ना? थोड़ा बहुत तो रिस्क है कि कभी ज्यादा भी हो सकता है कभी कम भी हो सकता है। और जो दूसरे एरियाज के प्रोफेशनल्स हैं उनके साथ में भी ये रिस्क है, बट कुछ मात्रा में, सम रिस्क इज देयर, है ना? हालांकि कुछ प्रोफेशन ऐसे जिसमें आप बोल सकते हो एक तरह से बड़ा हाई रिस्क भी होता है, जैसे सिंगर है, म्यूजिशियन है, उनको काम मिल रहा है तो ठीक है, फिल्म एक्टर है काम मिल रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप देखो उन लोग को इतना डिप्रेशन में चले जाते हैं, समटाइम दे कमिट सुसाइड आल्सो दैट दे डोंट हैव वर्क। सो दैट इज अ यू नो एक्सेप्शनल थिंग, बट यूजुअली इन प्रोफेशन वी हैव लिटिल अमाउंट ऑफ रिस्क, सो सम रिस्क इज देयर। यू ऑल एग्री विद मी? यस सर। And yes, in sir. Case of employment, your income is almost fixed or regular है, आपको मिलेगा ही मिलेगा, है ना? तो थोड़ा बहुत या तो no risk कम बोलेंगे या बहुत ही little risk is there। Little risk क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि अगर आपको नौकरी से निकाल दिया जाए तो, या जैसे pandemic situation है तो अभी देखो पूरा का पूरा सभी कॉर्पोरेट्स में एकदम से सैलरी कट हो रहा है ना? अभी किसी को 50% सैलरी मिल रहा, किसी को 60% मिल रहा, तो थोड़ा बहुत रिस्क तो है बट यूजुअली ना के बराबर। यस अंडरस्टूड दिस? यस सो। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट पहले मतलब समझ लो फिर आप इसको डिस्कस करना। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट का मतलब ये है, जैसे मान लो आज मेरा मन है कि हम क्लास ना लें, हम टीचर हैं, प्रोफेशन में हैं, एम्प्लॉयमेंट में हैं, और मेरा मन है कि आज हम स्कूल ना जाएं, तो हम अपनी जगह पे किसी और को भेज सकते हैं क्या और बोले आप इसी को सैलरी दे दीजिएगा आज यही पढ़ाएंगे? नो सर। नहीं ना, हमारा इंटरेस्ट का ट्रांसफर प्रोफेशन में भी नहीं पॉसिबल है और एम्प्लॉयमेंट में भी पॉसिबल नहीं है। देखिए मान लो हमारी एक शॉप है, जनरल स्टोर है हमारा, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो अपने भाई को भेज सकते हैं? यस सर।
आज तुम जाकर के बैठ जाओ वहां पे। समझ यस आ रही सर बात ना? इसी तरह से मान लो अगर हमें ये अपना बिजनेस बंद करना है, अब हम ये जनरल स्टोर नहीं चलाना चाहते, ये कंपनी जो हम रन कर रहे थे अब हम नहीं करना चाहते, तो हम क्या करेंगे, अपनी पूरी की पूरी अथॉरिटी कंपनी को किसी दूसरे को बेच सकते हैं क्या, किसी दूसरे को दे सकते हैं क्या? यस सर तो ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट इज पॉसिबल विद सम फॉर्मेलिटी, कुछ फॉर्मेलिटीज करके ट्रांसफर पॉसिबल है। एक स्टाम्प पेपर पे एक कोर्ट में जाकर के मुझे लिखना पड़ेगा, देना पड़ेगा कि अब आज से ही बिजनेस इनका हो जाएगा। यस सर लेकिन मान लो हम डॉक्टर हैं, हमने एमबीबीएस किया हुआ है ना, और हमारा बेटा जो है वो नालायक निकल गया, उसने कुछ पढ़ाई नहीं करी, क्लास 10 फेल है, और अब हम अपना डिग्री उसको दे दें, बोले आप आज से ये डिग्री मेरा मेरे बेटे का, अब यही इलाज करेगा, तो तुम जाओगे उससे इलाज करवाने? नो सर मतलब ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट प्रोफेशन में और एम्प्लॉयमेंट में पॉसिबल नहीं होता है। ये बात क्लियर हो गया, यस और नो? यस लास्ट पॉइंट, कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट माने क्या? हरे रूल्स एंड रेगुलेशंस प्रोफेशन में जब आप, जैसे अगेन एंड अगेन आई एम टेकिंग द एग्जांपल ऑफ डॉक्टर बिकॉज इट इज इजी टू अंडरस्टैंड। आप देखो डॉक्टर जब ट्रेवल करते हैं तो दे नीड टू राइट इट इन देयर रिजर्वेशन एप्लीकेशन दैट दे आर मेडिकल डॉक्टर, ताकि कभी इमरजेंसी में जरूरत पड़े तो उनको कॉन्टेक्ट किया जा सके। इसी तरह से जब फ्लाइट में कोई भी फ्लाई करते हैं और अगर वो पायलट है, अगर वो किसी भी तरीके से किसी एयरलाइन से जुड़े हुए हैं, रेडियो ऑपरेटर हैं या जो भी काम करते हो, तो उनको भी मेंशन करना होता है अपने इसमें। गेटिंग इट? समवन हैज अनम्यूटेड हिमसेल्फ, प्लीज म्यूट योरसेल्फ। ओके, जैसे निर्जा फिल्म कितने लोगों ने देखी है? सर मैंने, उसमें देखो एक सीन है ना ऐसा जो हम बोल रहे हैं अभी, एक रेडियो ऑपरेटर उसमें रहता है, टेररिस्ट को पता चल जाता है तो वो उसको ढूंढ लेगा, मार देगा या उससे काम करवाएगा, उससे वो ठीक करवाएगा। तो वो जो भी निर्जा उस फिल्म में है, क्या नाम है उसका हीरोइन का? सोनम कपूर। ये देखो ये नाम तुमको बड़ा याद रहा। हाँ पॉइंट्स अभी पूछेंगे कैरेक्टरिस्टिक का सब बताओ तो भूल गए, हमको भी याद था सोनम कपूर, एकदम टेस्ट करने के लिए पूछ रहे थे। तो प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट फॉलो होता है, आप समझ आ गया? यस सर। अच्छा बिजनेस में ऐसे कोई कोड ऑफ कंडक्ट प्रेस्क्राइब नहीं है, आप अपना खुद का कोड ऑफ कंडक्ट बना सकते हैं, ये अलग बात है। एम्प्लॉयमेंट में एम्प्लॉयर जो कोड ऑफ कंडक्ट बनाएगा वो आपको पालन करना पड़ेगा, करेक्ट? यस yes, सर yes. So all these points are clear to you? Yes, sir. Yes, sir. Will you be able to redraft this table? Yes, sir. अब ये yes, कितने points yes, का हो जाएगा? 10 points का. Now you may ask me that, sir, maximum question तो 6 marks का आता है, फिर आपने 10 points क्यों पढ़ाए? Do you have this question? 6 पॉइंट ही पढ़ा देते इतने yes, से काम हो जाता। तो सारी इंफॉर्मेशन होती है तो ज्यादा अच्छे से समझ आता है और पॉइंट। हाँ तो और 15-20 पॉइंट और बढ़ा दें क्या?
सर एग्जाम में जो छह याद रहेगा वो लिख देंगे। हाँ ये सब बात अपनी जगह पे। लेट मी टेल यू द रीजन बिहाइंड इट। सम टाइम इन द एग्जामिनेशन वी आस्क द क्वेश्चन लाइक दिस आल्सो, डिफरेंशिएट बिटवीन बिजनेस एंड प्रोफेशन ऑन द बेसिस ऑफ ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट एंड रिस्क। वी मे आस्क अ क्वेश्चन, डिफरेंशिएट बिटवीन प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट ऑन द बेसिस ऑफ क्वालिफिकेशन एंड रिवॉर्ड। There may be one MCQ kind of question, that what is given as a reward in case of employment? A. Profit earned. B. Professional fee. C. Salary or wages. D. All of these. None of these. Making sense? Could you understand that? What is the reason behind it? Why I explained all these points? Is it clear? Yes, sir. Yes, sir. Thank you very much.